Dear students, let us study our next chapter, surface chemistry. What is surface chemistry? The branch of chemistry which deals with nature of surfaces and the changes occurring on the surfaces is called surface chemistry. Jaise bache adsorption, colloidal properties, electrode processes, heterogeneous catalysis. They are some important surface phenomena which we will study in the surface chemistry. So first we will study adsorption. Define adsorption and give its types. Adsorption kya hoti hai aur iski types kya hai? Ye bache dekhein. Jab koi substance dusre substance ke surface pe stick kare. If a substance is more on the surface, surface पे ज्यादा हो bulk में कम हो bulk क्या बच्चे bulk में कोई कोई particle maximum concentration कहाँ पे हो बच्चे surface पे this is called as adsorption. इसको हम क्या कहते हैं adsorption. So what is adsorption? The phenomena of having पहले इसकी definition study करते हैं फिर इसके concept को understand करते हैं. The phenomenon of having higher concentration of one substance, either liquid or gas, on the surface of other, usually solid. Phenomenon of having higher concentration of one substance on the surface of other, usually solid होता, है ना? Solid. This is called as adsorption. Adsorption. क्यों होती है? Why the absorption occurs? इतना तो पता है आपको बच्चे, मैंने जैसे बता दिया, it occurs on the surface, so it is a surface phenomenon. It is a surface phenomenon. What is the cause of absorption? कि the liquids की ही तरह solids पे surface के surface पे भी क्या होती है बच्चे? Unsatisfied valencies or surface tension. Surface tension. Surface tension क्यों होती है? जो सरफेस के मॉलिक्यूल होते हैं सरफेस के मॉलिक्यूल या एटम एज अ केस में भी मॉलिक्यूल सॉलिड है तो मॉलिक्यूल एटॉमिक सॉलिड है तो एटम उनको इनर से एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं वो अट्रैक्ट करते हैं इनर पुल रहता है सरफेस पार्टिकल्स पे इनर पुल रहता है तो देयर इज अनबैलेंस्ड फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्टिंग ऑन द सरफेस जस्ट एज द In the just as you have studied in the case of liquids, हम उसको surface tension कहते हैं। तो कहते हैं ये जो surface tension है, ये solid के surface पे भी exist करता है। तो surface tension on the surface of solid arises due to stronger inward pull on the surface particles as in the case of liquids. Same उसी तरह। अंदर के particles हैं, body of solid में जो particles हैं, surface particles को अंदर से attract करते हैं। Moreover, in case of certain solids like transition metals, there are unutilized free valencies on the surface. Unutilized free valencies मतलब जो surface के atom हैं, उनकी जो valencies हैं, वो पूरे तरीके से utilized नहीं हुई होती। जितनी भी उनकी valency है, जितने भी उन्हें attractive force बनानी है, surface वालों ने उतनी नहीं बनाई होती। Unutilized free valency. So due to presence of unbalanced Inward force of attraction, unbalanced inward force of attraction, ये बच्चे, or due to free valencies at the surface, liquids and solids have the property to attract and retain molecules of the gas or dissolved substances onto their surface, with which they come in contact. That is why there is absorption. कहता जो सॉलिड है या लिक्विड है उनके सरफेस पे अनबैलेंस्ड बैलेंसेस अनबैलेंस्ड जो बैलेंसेस होती हैं या फिर क्या बच्चे अनयूटिलाइज्ड फ्री बैलेंसेस होती हैं सरफेस पे या फिर जो अनबैलेंस्ड इनवर्ड फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है अनबैलेंस्ड ये वाली अनबैलेंस्ड इनवर्ड फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसकी वजह से जो सॉलिड्स या लिक्विड्स हैं वो गैसेस को या डिसॉल्व सब्सटेंसेस को
जिनकी वो कॉन्टेक्ट में आते अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं और अपने सरफेस के उनको पकड़ के रख लेते हैं ना, ऑन टू देयर सरफेस विद विच दे कम इन कॉन्टेक्ट, दे अट्रैक्ट एंड रिटेन, अट्रैक्ट एंड रिटेन, उनको अट्रैक्ट करते और उनको पकड़ के रख देते, दिस इज कॉल्ड एज एड्सॉर्प्शन। और हमने इस बेसिस पे एड्सॉर्प्शन को डिफाइन करना हो, व्हाट इज एड्सॉर्प्शन, द फिनोमेना ऑफ अट्रैक्टिंग, पहले अट्रैक्ट किया बच्चे, अट्रैक्टिंग क्यों अट्रैक्ट किया, बिकॉज दे हैव अनयूटिलाइज्ड बैलेंसेस ऑन देयर सरफेस, बिकॉज दे हैव अनबैलेंस्ड इनवर्ड फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन ऑन देयर सरफेस। सो द फिनोमेना ऑफ अट्रैक्टिंग एंड रिटेनिंग द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए सब्सटेंस ऑन द सरफेस ऑफ ए लिक्विड और सॉलिड, ऑन द सरफेस ऑफ लिक्विड और सॉलिड, रिजल्टिंग इन टू हायर कंसेंट्रेशन, हायर कंसेंट्रेशन ऑफ मॉलिक्यूल ऑन द सरफेस, जिसकी वजह से सरफेस पे कंसेंट्रेशन बढ़ जाती, इज कॉल्ड एड्सॉर्प्शन। क्या बोलते हैं हम एड्सॉर्प्शन, द सब्सटेंस ऑन हू सरफेस एड्सॉर्प्शन अकर इज कॉल्ड एड्सॉर्बेंट, जिसके सरफेस पे बच्चे एड्सॉर्प्शन होती उसको क्या कहते हैं हम बच्चे, एड्सॉर्बेंट, दैट इज कॉल्ड एज एड्सॉर्बेंट। और जो एड्सॉर्ब होता दैट इज कॉल्ड एड्सॉर्बेट, एड्सॉर्बेंट है जो एड्सॉर्ब होता है, ये पार्टिकल जो एड्सॉर्ब हो रहे दैट इज कॉल्ड एज व्हाट, एड्सॉर्बेट, ये याद रखना, एड्सॉर्बेट। द एड्सॉर्प्शन ऑफ गैसेस ऑन द सरफेस ऑफ मेटल्स इज कॉल्ड ऑक्लूजन, स्पेसिफिक नेम दिया हुआ है, ठीक है। जनरल एग्जांपल दी है एड्सॉर्प्शन ऑफ वाटर पेपर्स ऑन सिलिका जेल, सिलिका जेल इज अ वेरी गुड एड्सॉर्बेंट, सिलिका जेल जो है बच्चे एक अच्छा एड्सॉर्बेंट, तो अगर आप वाटर को सिलिका जेल के ऊपर डालेंगे इट विल एड्सॉर्ब, इसको एड्सॉर्ब अपने सरफेस पे पकड़ के रख देगा। डीज ऑप्शन, नाम से पता चलता है बच्चे, डीज ऑप्शन मतलब एड्सॉर्ब सब्सटेंस को सरफेस से रिमूव करना है ना, द प्रोसेस ऑफ रिमूवल ऑफ एड्सॉर्ब सब्सटेंसेस फ्रॉम द सरफेस इज कॉल्ड एज डीज ऑप्शन। उसके बाद बच्चे पॉजिटिव एंड नेगेटिव एड्सॉर्प्शन, स्मॉल कंसेप्ट्स हैं अंडरस्टैंड होने चाहिए। हमने बात की कि एड्सॉर्प्शन में क्या होता है बच्चे, देयर इज हायर कंसेंट्रेशन ऑफ द सब्सटेंस ऑन द सरफेस देन इन द बल्क, हायर कंसेंट्रेशन ऑफ सब्सटेंस ऑन द सरफेस देन इन द बल्क, अगर ऐसा हो इट इज कॉल्ड एज पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन। नेगेटिव इसके अपोजिट होगा, वो क्या होगा, देयर इज हायर कंसेंट्रेशन ऑफ सब्सटेंस इन द बल्क देन ऑन द सरफेस, सरफेस पे कम होगी बल्क में ज्यादा होगी। इसको एब्जॉर्प्शन से मिक्स ना करें बच्चे, एब्जॉर्प्शन में यूनिफॉर्म कंसेंट्रेशन होती है थ्रू द बल्क, है ना। नेगेटिव एब्जॉर्प्शन में सरफेस पे भी होती है बल्क में, बट बल्क में ज्यादा सरफेस पे कम, नेगेटिव एब्जॉर्प्शन सरफेस पे ज्यादा बल्क पे बहुत कम, बॉडी में कम जाए बहुत कम, ज्यादा सरफेस पे ही रहे स्टिक, इट इज कॉल्ड पॉजिटिव एब्जॉर्प्शन। सो व्हेन द कंसेंट्रेशन ऑफ एड्सॉर्बेट इज मोर ऑन द सरफेस ऑफ एड्सॉर्बेंट देन इन द बल्क, बल्क मतलब बॉडी, बल्क इज कॉल्ड एज, ये बच्चे है ना आपका, ये सपोज करें आपका एड्सॉर्बेंट है, ये एड्सॉर्बेंट है, ये बल्क है, ये इसका सरफेस है, अगर कंसेंट्रेशन सरफेस पे ज्यादा हो देन इन द बल्क, बल्क में कम हो इट इज कॉल्ड एज बट पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन, है ना। व्हेयरएज इफ कंसेंट्रेशन ऑफ एड्सॉर्बेट इज लेस ऑन द सरफेस रिलेटिव टू इट्स कंसेंट्रेशन द बल्क इट इज कॉल्ड नेगेटिव एड्सॉर्प्शन। फॉर एग्जाम्पल कहता है व्हेन कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ केसीएल इज शेकन विद ब्लड चारकोल, चारकोल आपको पता है बच्चे कार्बन, ब्लड से बना हुआ ब्लड चारकोल हो गया, इट शोज पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन कंसेंट्रेटेड केसीएल सॉल्यूशन, तो ये शो करता पॉजिटिव, मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ केसीएल स्टिक ऑन द सरफेस एंड वेरी स्मॉल अमाउंट गो टू द बल्क, वेयर एज अगर आप डायल्यूट सॉल्यूशन को शेक करते हैं विद ब्लड चारकोल इट इज नेगेटिव एड्सॉर्प्शन, मोर ऑफ केसीएल गोज इन टू द बल्क लेस ऑन द सरफेस, लेस इज रिटेन्ड ऑन द सरफेस। उसके बाद बच्चे अंडर क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन अट्रैक्टिव फोर्स बिटवीन व्हाट एड्सॉर्बेंट एंड एड्सॉर्बेट, एड्सॉर्बेंट और एड्सॉर्बेट के बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स है उसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन है। नेक्स्ट क्या क्लासिफिकेशन है बच्चे, फिजिकल एड्सॉर्प्शन एंड केमिकल एड्सॉर्प्शन, फिजिकल नाम से पता चलता है, if there is just big van der waal force of attraction between the adsorbent and the adsorbate it is called as physical adsorption, if the force of attraction between adsorbate
एंड एड्सॉर्बेंट और वीक इंटरमॉलिक्यूलर वंडरवॉल फोर्सेस एड्सॉर्प्शन इज कॉल्ड एज फिजिकल एड्सॉर्प्शन, फिजियो एड्सॉर्प्शन भी कहते हैं इसको. फिजिकल एड्सॉर्प्शन डिक्रीजेस एज टेम्परेचर इंक्रीज और प्रेशर डिक्रीजेस. फिजिकल है ना, प्रेशर बढ़ाएंगे तो मॉलिक्यूल नजदीक आएंगे, एड्सॉर्प्शन बढ़ेगा. टेम्परेचर बढ़ाएंगे, वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, बॉन्ड वाला अट्रैक्शन है, मॉलिक्यूल दूर चले जाएंगे, मतलब एड्सॉर्प्शन कम हो जाएगी. एज टेम्परेचर इंक्रीजेस फिजिकल एड्सॉर्प्शन क्या होती है बच्चे, डिक्रीजेस. एज प्रेशर डिक्रीजेस फिजिकल एड्सॉर्प्शन अगेन डिक्रीज. टेम्परेचर बढ़ने से, प्रेशर घटने से फिजिकल एड्सॉर्प्शन क्या होती है बच्चे, डिक्रीज. दिस टाइप ऑफ एड्सॉर्प्शन इज कैरेक्टराइज्ड बाय लो हीट ऑफ एड्सॉर्प्शन, क्योंकि इसमें वीक अट्रैक्शन बन रही है, तो जब ये एड्सॉर्प्शन होती तो हीट बड़ी कम निकलती, कितनी 40 किलो जोल पर मोल. इट इज कैरेक्टराइज्ड बाय लो हीट ऑफ एड्सॉर्प्शन. हीट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होती है बच्चे, अमाउंट ऑफ हीट लिबरेटेड व्हेन द एड्सॉर्प्शन ऑफ, जब एड्सॉर्प्शन होता कितनी हीट लिबरेट होता. उसके बाद आ गया बच्चे केमिकल एड्सॉर्प्शन, केमियो और लैंगमुइर एड्सॉर्प्शन. इस टाइप के एड्सॉर्प्शन में क्या होता है बच्चे, एक बॉन्ड टाइप बन जाता है, बॉन्ड ही बन जाता है ऐसे समझो, बिटवीन द एड्सॉर्बेंट एंड द एड्सॉर्बेंट. इन द इट इज अ टाइप ऑफ एड्सॉर्प्शन इन विच द एड्सॉर्बेंट एंड एड्सॉर्बेंट मॉलिक्यूल्स आर हेल्ड टुगेदर बाय केमिकल फोर्सेस ऑफ स्ट्रेन सेम स्ट्रेंथ एज केमिकल बॉन्ड. दे आर हेल्ड टुगेदर बाय केमिकल फोर्स ऑफ सेम स्ट्रेंथ एज केमिकल बॉन्ड. दिस टाइप ऑफ एड्सॉर्प्शन रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ सरफेस कंपाउंड, क्योंकि केमिकल बॉन्ड बन रहा है तो सरफेस पे कंपाउंड बन जाते हैं. व्हेन देयर इज फॉर्मेशन ऑफ केमिकल बॉन्ड mean there will be formation of chemical compound. इसमें जो enthalpy of adsorption है, that is of the order 400 kilojoule. That is of same magnitude as that of chemical bond. मतलब when this type of adsorption occur, amount of heat liberated is of the order 400 kilojoule per mole. And it is of same order as that released during the formation of chemical bond. The high heat of adsorption. Chemical adsorption is usually irreversible. Naturally permanent bond बन गया, तो irreversible है ये. जैसे उसमें रिवर्सिबल है, मतलब टेम्परेचर आपने बढ़ाया तो घट गई, कम करेंगे टेम्परेचर तो बढ़ जाएगी, प्रेशर घटाया फिजिकल एड्सॉर्प्शन कम हो गई, प्रेशर बढ़ाएंगे तो बढ़ जाएगी. तो दैट इज रिवर्सिबल, दिस वन इज इरिवर्सिबल. द केमियो एड्सॉर्प्शन इज स्पेसिफिक इन नेचर एंड अकर्स ओनली व्हेन देयर इज टेंडेंसी टुवर्ड्स कंपाउंड फॉर्मेशन. इट इज स्पेसिफिक इन नेचर, मतलब ये नहीं है कि जिस मर्जी को आप केमिकली एड्सॉर्ब कर दो. इफ देयर इज टेंडेंसी टू form a chemical bond between the adsorbent and adsorbent, then there is chemical adsorption. For example, chemical adsorption of hydrogen on the surface of nickel. जब आप catalysis करते हैं, nickel को use करते हैं as a catalyst during hydrogenation of alkenes या ions, तो you hydrogenate with hydrogen in presence of say nickel as catalyst. इसमें क्या होता है? Nickel get chemically adsorbed on the surface of हाइड्रोजन गेट केमिकली एड्सॉर्ब्ड ऑन द सरफेस ऑफ व्हाट बच्चे, निकल. होता क्या, हाउ द फिनोमेना अकर. इसमें पहले क्या होता बच्चे, व्हाट हैपेंस, फर्स्ट देयर इज फिजिकल एड्सॉर्प्शन. पहले फिजिकल एड्सॉर्प्शन होती निकल के सरफेस पे, ये देखें बच्चे वंडर वॉल अट्रैक्शन बन रही बिटवीन निकल एंड हाइड्रोजन एंड अल्टीमेटली दिस HH बॉन्ड ब्रेक एंड हाइड्रोजन गेट केमिकली एड्सॉर्ब. ठीक है, for example let us consider adsorption of hydrogen on nickel surface due to unbalanced forces on the surface of solid nickel, the hydrogen molecules are attracted towards it by van der waal forces and hence get adsorbed physically. kyunki nickel ke surface pe unutilized balances bhi hain, unbalanced forces bhi hain aur unutilized balances bhi hain, to nickel pehle physically adsorb karega, baad mein wahi adsorption kisme convert ho jayegi bache, chemical. The adsorbed molecule then dissociate into atoms and are adsorbed kya bache, chemically strongly and hence are held strongly, that is adsorbed yahan pe likhna chahiye chemically, and hence are adsorbed kya bache, chemically. ab likh sakte hain. uske baad hai similarly ek aur example yahan pe discuss kiya hai bache, nitrogen ka case discuss kiya hai. 83 kelvin very low temperature, 83 kelvin pe nitrogen is physically adsorbed on iron. As you increase the temperature, the physical adsorption, temperature badhne se jo ghatti hai, as you increase the temperature, physical adsorption decreases and ultimately nitrogen disappear from the surface of what, iron. There is no adsorption at room temperature, there is no adsorption,
But when you again increase the temperature, there is chemical adsorption. Nitrogen get chemically adsorbed at 77 degree Kelvin on iron surface. क्योंकि केमिकल बॉन्ड बन रहा है बच्चे, एक एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। जब आप एक्टिवेशन एनर्जी प्रोवाइड करेंगे बाय इंक्रीजिंग टेम्परेचर, फिजिकल में एक्टिवेशन एनर्जी नहीं है, यहाँ पे क्या है बच्चे, एक्टिवेशन एनर्जी, यू नीड द एक्टिवेशन एनर्जी ना। फिजिकल में एक बॉन्डरवल अट्रैक्शन है, यहाँ पे केमिकल बॉन्ड बन रहा है, एक कंपाउंड बन रहा है, तो यहाँ पे आपको एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। और वो एक्टिवेशन एनर्जी आप कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं, बाय इंक्रीजिंग टेम्परेचर। जब आपने वो टेम्परेचर प्रोवाइड कर दिया जिससे कंपाउंड बन सकता है, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स बन सकता है, एक्टिवेशन एनर्जी बैरियर क्रॉस हो सकता है, क्या हो जाएगी बच्चे, केमिकल एडसॉर्प्शन। तो नाइट्रोजन इज केमिकली एडसॉर्ब ऑन आयरन सल्फेट एट एट कितना बच्चे, 773 केल्विन। कल को आपसे कोई क्वेश्चन करे कि हाइड्रोजन स्ट्रॉन्गली एडसॉर्ब क्यों होती है निकल के सरफेस पे, तो आप इसका आंसर दे सकते कि हाइड्रोजन इज केमी एडसॉर्ब ऑन द सरफेस ऑफ निकल, दैट इज वाई द एडसॉर्प्शन इज वेरी स्ट्रॉन्ग, केमिकली एडसॉर्ब होती है ना। अगर फिजिकल एडसॉर्प्शन हुआ किसी का तो फिर जो एडसॉर्प्शन होगी वो वीक होगी, ठीक है ना। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट इज डिफाइन एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन को भी हम यहां पे अंडरस्टैंड कर लेते हैं और डिफरेंस बिटवीन एब्जॉर्प्शन एंड एडसॉर्प्शन थोड़ा सा देख लेते हैं। तो व्हाट इज, क्या बच्चे, एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन इज ए बल्क फिनोमेनन। जैसे एब्जॉर्प्शन इज ए सरफेस फिनोमिना, एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन इज ए बल्क फिनोमिना। एब्जॉर्प्शन इज ए फिनोमिना इन विच द मॉलिक्यूल्स ऑफ सब्सटेंस आर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रूआउट द बॉडी ऑफ द अदर सब्सटेंस। यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, पूरी बॉडी में क्या हो जाएगा बच्चे, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, यूनिफॉर्म एवरीवेयर, यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वन सब्सटेंस थ्रूआउट द बॉडी ऑफ द other substance, uniform distribution. This is called as absorption. Whereas, the adsorption hai, it is a surface phenomenon. There is higher concentration of a substance, one substance on the surface of the other. Jiske surface bhi hota, that is adsorbent, aur jo surface bhi adsorb hota, that is adsorbent. This is basic difference. For example, water is adsorbed by silica gel, but absorbed by calcium chloride. अगर आप कैल्शियम क्लोराइड में पानी डालते हैं, पानी को वो एब्जॉर्ब करेगा। सिलिका जेल पे डालते हैं तो सिलिका जेल पानी को एब्जॉर्ब करेगा। सिलिका जेल इज हाईली पोरस, तो ये सरफेस पे जो वाटर के मॉलिक्यूल है उनको एब्जॉर्ब कर लेता है ना। दीज आर द सम पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस। एब्जॉर्प्शन इट इज ए सरफेस फिनोमिना, इट ऑकर्स ओनली ऑन द सरफेस ऑफ एब्जॉर्बेंट, इट इज ए बल्क फिनोमिना। एब्जॉर्प्शन इट ऑकर्स थ्रू द बॉडी ऑफ द सब्सटेंस। Adsorption concentration on the surface of adsorbent is different than in the bulk. Na? Concentration is same throughout the material. जो absorption है इसमें uniform distribution होता है, आपने देखा, इसलिए जो concentration है that is same throughout the material. इसमें adsorption में concentration on the surface of the adsorbent is different from that of the bulk. Positive adsorption होगी, there is higher concentration on the surface than the bulk. Negative होगी, there is higher concentration in the bulk than on the surface. Adsorption, its rate is high in the beginning and then decreases till equilibrium is attained. ये सरफेस पे होना बच्चे, सरफेस पे एड्सॉर्प्शन हो रही है, तो जैसे जैसे एड्सॉर्प्शन होती जाएगी सरफेस एरिया जो फ्री है वो कम होता जाएगा। सरफेस एरिया जो फ्री है वो कम होता जाएगा, तो मतलब एड्सॉर्प्शन का रेट कम होता जाएगा, ठीक है ना। जबकि जो एब्जॉर्प्शन है वो बल्क फिनोमिना है, आपने पढ़ा, ठीक है ना। तो एब्जॉर्प्शन ऐसे चल रही है, मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब हो रहे हैं, ऐसे लाइन लगी हुई है, एक मॉलिक्यूल, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ऐसे मतलब एक के पीछे एक, टिल देयर इज कंप्लीट एब्जॉर्प्शन। तो रेट एंड तक सेम रहेगा, ठीक है ना। मॉलिक्यूल ने सरफेस से लेके बॉडी के सेंटर तक जाना है, ठीक है ना, एक के पीछे एक चल रहा है, जब सेंटर में पहुंचेगा एकदम से एब्जॉर्प्शन बंद हो जाएगी। सो इट्स रेट रिमेन सेम थ्रू, इसमें ये नहीं होगा कि शुरू में ज्यादा बाद में कम। एब्जॉर्प्शन में सरफेस पे होना, तो जैसे जैसे सरफेस कम हो रहा है बच्चे, वैसे वैसे रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या हो रहा है, कम हो रहा है। एक टर्म और हम यूज करते हैं बच्चे, एब्जॉर्प्शन, व्हाट इज मेंट बाय एब्जॉर्प्शन, एस ओ आर पी टी आई ओ एन, व्हाट इज एब्जॉर्प्शन,
when substance get uniformly distributed into the bulk of solid and at the same time its concentration is higher at the surface than in the bulk, then the term absorption is used. जब कोई substance छोड़ द बल्क यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, पूरा फैल जाए सिस्टम में, और सरफेस पे भी उसकी कंसेंट्रेशन अच्छी खासी हो, बल्क से ज्यादा हो, बल्क में भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और सरफेस भी उसका बढ़ जाए, बल्क पे भी उसकी कंसेंट्रेशन ज्यादा हो, उस केस में हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहे इसमें एब्जॉर्प्शन हुआ या एड्सॉर्प्शन हुआ, क्या बोले है ना। अगर सब्सटेंस सरफेस पे ज्यादा हो हम कहेंगे एड्सॉर्प्शन, बल्क में बहुत कम हो। अगर सब्सटेंस बल्क में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो सरफेस पे नहीं हो हम कहेंगे एब्जॉर्प्शन। इस केस में क्या हो रहा है कि सरफेस पे हाई कंसेंट्रेशन है एज वेल एज यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन इन द बल्क है, तो वी आर फेलिंग टू डिस्टिंग्विश वेदर इट इज एब्जॉर्प्शन और वेदर इट इज एब्जॉर्प्शन, तो वी यूज द टर्म क्या बच्चे एब्जॉर्प्शन। अब यहाँ पे कौन सी टर्म यूज करते एब्जॉर्प्शन, फॉर एग्जाम्पल डाइज, डाइज गेट एब्जॉर्ब्ड एज वेल एज एब्जॉर्ब्ड ऑन द कॉटन फाइबर्स, डाई एब्जॉर्ब भी होती है बच्चे और क्या होती है बच्चे एब्जॉर्ब। दीज आर सम पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन, बट ये भी हम देख लेते हैं बच्चे पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन फिजिकल एंड केमिकल एब्जॉर्प्शन। फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस क्या है, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन एब्जॉर्बेंट एंड एब्जॉर्बेड मॉलिक्यूल्स आर वीक वैन डर वाल्स फोर्स आपने पढ़ा। केमिकल में द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन एब्जॉर्बेंट एंड एब्जॉर्बेड मॉलिक्यूल्स आर स्ट्रॉन्ग केमिकल फोर्सेस, नाम से पता चलता है केमिकल फोर्सेस केमिकल एब्जॉर्प्शन। इसमें जो हीट ऑफ एब्जॉर्प्शन है ऑफ द ऑर्डर 20 to 40, माइनस साइन मतलब डेल्टा एच इज नेगेटिव मीन एक्सोथर्मिक, इसमें ऑफ द ऑर्डर 200 to 400, डेल्टा एच इज नेगेटिव मीन क्या बच्चे एक्सोथर्मिक, हीट इज इवॉल्व। इट यूजली अकर्स एट लो टेम्परेचर फिजिकल एंड डिक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, इट इज वैन डर वाल्स अट्रैक्शन, टेम्परेचर बढ़ाएंगे मॉलिक्यूल दूर भाग जाएंगे, परमानेंट बॉन्ड तो बना नहीं है, ठीक है ना। वीक अट्रैक्शन है तो नेचुरली आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे वीक अट्रैक्शन जो है वो ब्रेक हो जाएगी, नेचुरली फिजिकल एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगी, सो इट डिक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। और ये लो टेम्परेचर पे प्रेफरेबल होती है, कौन सी फिजिकल, जो केमिकल है इट अकर्स रिलेटिवली एट हाई टेम्परेचर एंड फर्स्ट इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। फर्स्ट इंक्रीज क्यों, क्योंकि एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए, यू नीड द एक्टिवेशन एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी जब आप प्रोवाइड करेंगे तभी तो केमिकल एब्जॉर्प्शन होगी, तो जैसे ही प्रोवाइड करेंगे रेट बढ़ेगा, बाद में घटना टेम्परेचर बहुत ज्यादा कर देंगे तो जो मॉलिक्यूल्स हैं वो वहां से भाग भी सकते हैं, वो बात की बात है, बट फर्स्ट इट इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, ये याद रखें। फिजिकल एब्जॉर्प्शन इज नॉट स्पेसिफिक, ये स्पेसिफिक नहीं हो, कोई भी गैस सॉलिड के सरफेस पे फिजिकली एब्जॉर्ब कर सकती है, लेकिन केमिकल एब्जॉर्प्शन इज हाईली स्पेसिफिक। अगर केमिकल बॉन्ड बनने का चांस हो, कंपाउंड बनने का चांस हो, तभी होती क्या बच्चे केमिकल एब्जॉर्प्शन। So it is highly specific in nature, chemical adsorption, and occurs only when there is possibility of bond formation between adsorbent and adsorbate. Physical, मैंने बताया पहले, it is reversible. Chemical, it is irreversible. Bond बन गया, तो बच्चे अगर आप ज्यादा उसको तंग करोगे, heat करोगे, surface compound निकलेंगे. Surface compound निकलेंगे वहां से. Gas नहीं निकलेगी जो chemically adsorb होगी. It is irreversible. Physical adsorption is reversible. उसके बाद बच्चे फिजिकल एब्जॉर्प्शन में एक्सटेंट ऑफ एब्जॉर्प्शन इज मोर इफ गैस इज इजीली लिक्विफाइड, लिक्विफाइड गैस होगी तो वो क्लोज नजदीक जल्दी आए, लिक्विफाइड अंडरस्टूड है उसकी बाउंड्री वाला अट्रैक्शन स्ट्रांग है, इजीली लिक्विफाइड गैसेस आर इजीली एब्जॉर्ब इन केस ऑफ फिजिकल एब्जॉर्प्शन। केमिकल में ऐसा नहीं है बच्चे, देयर इज नो सच कोरिलेशन, केमिकल में तो केमिकल बॉन्ड बनना, प्रोबेबिलिटी ऑफ केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन होगी तो एब्जॉर्प्शन होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है ना। तो देयर इज नो कोरिलेशन बिटवीन एक्सटेंट ऑफ एब्जॉर्प्शन एंड ईज ऑफ लिक्विफाइजेशन ऑफ गैस, ठीक है बच्चे। ईज ऑफ लिक्विफाइजेशन का कंसेप्ट सिर्फ लगेगा किसमें, फिजिकल, क्योंकि फिजिकल जो एब्जॉर्प्शन है उसमें होती है बॉन्डरवाल, और इजिली लिक्विफाइएबल जो गैसेज होती है उसमें बॉन्डरवाल अट्रैक्शन क्या होती है स्ट्रॉन्ग, तो दे हैव स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटी, दे हैव स्ट्रॉन्गर कैपेबिलिटी ऑफ बॉन्डरवाल अट्रैक्शन, and therefore easily liquefiable gases are easily absorbed in case of physical adsorption, but in case of chemical there is no such correlation. Physical adsorption maine pehle bataya isme koi chemical reaction nahi ho raha hai, so it does not require activation energy,
Chemical absorption, it requires activation energy. Physical absorption, physical attraction है बच्चे, इसमें मल्टी मॉलिक्यूलर लेयर बनने के चांस ही रहेंगे. फिजिकल अट्रैक्शन है ना, मल्टी मॉलिक्यूलर, एक के ऊपर एक मॉलिक्यूल आ सकता है. केमिकल में क्या है, 1:1 बॉन्ड बनना है. ऊपर देखें, अभी हमने किया यहाँ पे बच्चे, यहाँ पे तो बॉन्ड बनना है ना. ये बच्चे देखें, परमानेंट बॉन्ड बनना है. ये 1:1 निकलने के बॉन्ड बना लिया, ऐसे अब दूसरा थोड़े बनेगा. फिजिकल अट्रैक्शन है, यहाँ एच है तो निकल फिजिकल, यहाँ पे एक और हाइड्रोजन होगा उससे भी कर लेगा. तो फिजिकल अट्रैक्शन में क्या होता है बच्चे, देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ मल्टी मॉलिक्यूलर लेयर्स, मल्टी मॉलिक्यूलर लेयर्स जैसे ये दिखाया था. जबकि केमिकल्स में क्या बनेंगी बच्चे, मोनो मॉलिक्यूलर लेयर. तो दिस वाज ऑल अबाउट एड्सॉर्प्शन, फिजिकल एंड केमिकल एड्सॉर्प्शन. थैंक यू. Next, we will study factors affecting adsorption.